सलाम वालेकुम इफ़ी भाई, क्या हाल है? वालेकुम साकिब भाई। आज तो हम दोनों ही हैं, देख लें क्या होता है हाल क्या का। सब खैरियत है। हाँ, वो अली भाई को सुबह दफ्तर जाना था तो उन्होंने माजरत कर ली कि यार सुबह दफ्तर जाना है। मैंने कहा, चलो कोई बात नहीं, और इफ़ी भाई बैठ जाते हैं ठीक है, आज। कोई अच्छा नहीं। है हम असल लोगों में को, वैसे भी उन बेचारों को आप बोलने तो देते नहीं है, तो वो तो नहीं बस यार, बैठे होते हैं, बोर ही हो रहे होते हैं। उन्होंने कहा यार आज मैं सो ही जाऊं, बेहतर है देखिए साकिब भाई, जब आज तक आप खुल के परफॉर्मेंस बोलें। की उम्मीद, हाँ, जब तक परफॉर्मेंस की उम्मीद या आस लगाए बैठे थे लोग, जब तक तो मैं बोलने दे रहा था। ठीक है, हम्म। अब जबकि सारी आस खत्म हो चुकी है टेस्ट सीरीज में, तो खासतौर पे मलिया मेट हो चुका है बिल्कुल ही। हम्म। ठीक है, उस पर तो फिर मेरा टाइम बनता है ना यार। मतलब मैं जो कह रहा था बिल्कुल ठीक कह रहा था। अब आप नहीं हड्डी में यार, से गोश्त नोच रहे हो और बता रहे लेकिन हो आप कि यार इसने परफॉर्म किया, इसने परफॉर्म किया। लेकिन आप ये देखें, हेड कोच का आज जो है वो प्रेस रिलीज आई है एक पीसीबी की तरफ से, मिसबाह-उल हक की। तो उन्होंने तो बोला है कि काफी पॉजिटिव्स निकले हैं इस टूर से या इस टेस्ट सीरीज से। आप कह रहे हैं कि यार नोच नोच के परफॉर्मेंसेस निकालिए। बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ मैं। और आप ये देख लें यार, जो महज़िब कौमें होती है ना, जो बाशऊर कौमें होती हैं और जिन कौमों ने आगे जाना होता है, ये वो कौमें हैं जो क्रिकेट को आगे लेके जा रही हैं और जिनके नाम से क्रिकेट पूरी दुनिया खेल रही है। इसीलिए तो जेंटलमैन गेम कहा जाता है। इसमें जेंटलमैन डिसीजन लेने होते हैं। आपको 2 ओहदे देकर पाकिस्तान से बाहर भेजा गया। बायो सिक्योर मॉल में लाखों रुपए का सैनिटाइजर, मैं पहले भी कह चुका हूँ, ये हाथ से धो चुके हैं, सैनिटाइजर लगा के अपने आप को बिल्कुल सैनिटाइज करके बैठे हुए हैं। अच्छा, अब अच्छा। हाथ क्या आया इनके, मैं ये कह रहा हूँ, इतने बड़े बड़े दावे जो आप करके गए थे, और बॉलर्स की तस्वीरें अलग आ रही हैं, मिडिल ऑर्डर की तस्वीरें अलग आ रही हैं, ओपनर की तस्वीरें अलग आ रही हैं, लड़के इंटरव्यूज अलग कर रहे हैं वहां जा जाकर। मतलब आपने तो बिल्कुल ही यार, आपने मतलब ऐसा लग रहा था आपने दुकान खोल ली को इंग्लैंड में जाके, 40-50 लोग लेके चले गए थे वहां पर आप। और आपसे तवक्को ये की जा रही थी कि आप उसमें से कुछ तो निकाल के दोगे यार। आपने निकाल के क्या दिया? या ना क्या यार, निकाल के दिया आपने यार? अजहर अली की एक सेंचुरी निकाल के दी, शान मसूद की एक सेंचुरी निकाल के दी, हाईएस्ट स्कोर निकाल के दिया, फिर रिजवान को मैन ऑफ द सीरीज दिला के दिया, एंडरसन की 600 विकेटें करवा के दी, अजहर अली के 6000 रन करवा के दिए, बाबर आजम के 2000 रन करा के दिए। और आपको क्या चाहिए यार? यार साकिब भाई, फिर तो मेरे ख्याल में आपको कोच बना के और सिलेक्टर बना के 2 ओहदे देकर भेज देना चाहिए था, क्योंकि हार के तो आप भी आते यार फिर। यार ये क्या यार बात कर हमने दी आपको आपने? जीतने के लिए, ये क्या हमने बात कर दी आपको आपने? जीतने क्या मतलब यार, हमने हार के आपको आते? मैं भेजा जीत था के नहीं आ जीतने सकता के था लिए क्या यार। यार? मैं जीत के नहीं नहीं आ यार, सकता बिल्कुल था? बिल्कुल इनकी इंटेंट ही नहीं है, नियत ही नहीं है। आज पूरा पाकिस्तान बोल रहा है। लोग लोग मीडिया पर आकर तो जो है सिर्फ इसलिए कि यार पाकिस्तान का नाम जुड़ा हुआ है इस क्रिकेट के साथ, तो थोड़ी सी इज्जत रख के इन लोगों को थोड़ी सी इज्जत दे रहे हैं। आपके हाथ कुछ भी नहीं आया, सिवाय सिवाय रुसवाई के कुछ भी हाथ नहीं आया आपके इसके अंदर। यार आपने इसी सेंचुरियां, भाई, आप तो मतलब ऐसे बोल आपने रहे हैं जैसे आपने पहली बार पाकिस्तान जाके कहीं अवे टूर पे या अवे सीरीज हारा है यार। इससे पहले साकिब पाकिस्तान भाई, क्या कोई टीम हर नहीं हर हारी यार। बार हम माजी हर बार हम अपनी हार को माजी में जोड़ देंगे ले जाके, कि माजी में भी ऐसा हुआ है। मतलब मुस्तकबिल में कुछ, क्या मैं आपको करें? जो शुरू में मैंने कहा था ना, जो बाशऊर कौमें हैं जो क्रिकेट खेल रही हैं, समझ रही हैं भाई, उनके यहाँ तो एहसास निदामत बड़ी चीज होता है। मतलब आप अपने जमीर की आवाज पकड़ते हैं और खुद ही रिजाइन कर देते हैं, इससे पहले कि आपसे रिजाइन लिया जाए या आपको धक्के मार के निकाला जाए। यार पाकिस्तान क्रिकेट के कल्चर में होता होता यही है यार कि आपका चीफ सेलेक्टर और हेड कोच कह रहा है कि यार अजहर अली ने बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है, उस पर बहुत प्रेशर था, अंडर प्रेशर उसने जो इनिंग खेली है वो जबरदस्त इनिंग थी। और आप कह रहे हैं कि यार एहसास अच्छा, मैं नदामत। सिर्फ सिर्फ मैं ही कह रहा हूँ, पाकिस्तान में जो लिखने वाले हैं वो लिख रहे हैं, जो बोलने वाले हैं वो बोल रहे हैं। मतलब मैं तो कोई अनोखी बात कर रहा हूँ तो चले ठीक है यार। रिजवान को मैन ऑफ द सीरीज मिल गया, ठीक है भाई, उसने कुछ अकेले कुछ कर लिया होगा। अजहर अली और रिजवान ने कुछ किया वहां पर, थोड़ा सा बाबर ने कर लिया। आप मुझे बताएं कि ये तो वो लोग हैं जिनसे तो यासिर पहले शाह ने तवक्को नहीं थी किया क्या? आपको यार। यासिर शाह ने नहीं किया? यासिर यासिर ने क्या किया? यासिर अगर कुछ करता तो कोई एक टेस्ट निकाल लेते। फिर भाई मुझे एक चीज जो मैं मिसबा की वही प्रेस रिलीज पढ़ रहा था, तो उसमें मुझे दो तीन चीजें ऐसी थी जो काबिल जिक्र थी या जिनका मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ। एक चीज तो ये उन्होंने उसमें लिखी हुई थी कि जी प्लेयर जो है वो इतने अरसे तक वो बायो सिक्योर बबल के अंदर रहे, तो बहुत जेल थे आपस में, हम सब कुछ आपस में ही करते थे क्योंकि हम बाहर नहीं जा सकते थे, फैमिलीज हमारी साथ थी नहीं, तो जाहिर है हम एक साथ ही रहते थे। तो बहुत हम लोग साथ रहे और हमने बड़ा एंजॉय किया और सब कुछ हमने एक साथ किया। बट मुझे ये चीज मैचेस के दौरान नजर नहीं आया। मैचेस में आप पैचेस में इंडिविजुअल परफॉर्मेंसेस तो नजर आई,
बट कहीं पूरे मैच पूरी सीरीज में कहीं टीम एफर्ट नहीं आई मुझे, जो कि होनी चाहिए थी 3 महीने साथ रहने के बाद या 2 महीने साथ रहने के बाद। वो क्यों नजर नहीं आई? साकिब भाई, प्लेयर्स में आपस में कम्युनिकेशन गैप फील्ड में भी नजर आया है। मतलब एक वही बात है ना कि यार एक चीज मिसबा ये कह रहा होता तो चलो फील्ड में भी हमें, चलो भाई लड़कों ने पाकिस्तान को हरवा दिया, जीत उनके नाम देकर आ गए, चलो कोई बात नहीं, लड़के आपस में तो जल नजर आते ना यार। वो फील्ड में भी नजर नहीं आया। सच बात है, हमने तो फील्ड देखी। अब तुम घरों में क्या कर रहे थे भाई हमें नहीं पता, खाने पे किस तरह खाते थे हमें नहीं पता, रहते किस तरह से हमें नहीं पता, ठीक है। अच्छा, बायो सिक्योर माहौल में क्या ये कोई सिर्फ 22 खिलाड़ी खेल रहे थे, बाकी वो इंग्लैंड वाले क्या वो कहीं क्या कहीं और से आ रहे थे क्या, मार्स वार्स से आ रहे थे, जुपिटर से आ रहे थे क्या रोज मैच खेलने के लिए? वो भी इसी माहौल का हिस्सा थे भाई, और अच्छा उनके तो ज्यादा सीनियर प्लेयर माहौल का हिस्सा थे उस वक्त उसके अंदर। अच्छा, तो एक आपने चीज तो कौन ये सा हो तीर गई। मार लिया? ये मतलब बहाने, रोने धोने, रोने गाने, ये मतलब ये वाली चीजें यार। अब हम जो बात कर रहे हैं मैयत पे बैठ के बात कर रहे हो, मैयत अब दफनाई जा चुकी है, टेस्ट सीरीज अब खत्म हो चुकी मिसबा ने कहा है जी शाहीन और नसीम तो अभी बिल्कुल नए हैं, जबकि इंग्लैंड का जो बॉलिंग अटैक है, फास्ट बॉलिंग अटैक, उसमें जो है उन दोनों को मिला के 1114 विकेटें हैं उन दोनों की। एंडरसन और जाहिर है उसकी बात कर रहे हैं वो है। ब्रॉड की। तो उन दोनों की 1114 विकेटें और शाहीन और जो है नसीम बिल्कुल नए हैं, तो जाहिर है उनमें फर्क तो होगा। बट मेरा सवाल ये है कि भाई आपने अपने साथ जो और बेंच पे जो लड़के बिठाए हुए थे, जो सीनियर बॉलर्स, आप उनको खिला लेते, ठीक है अगर उनकी विकेटें जेम्स एंडरसन और स्टुअर्ट ब्रॉड जितनी नहीं है, बट उनको शाहीन और नसीम से ज्यादा तजुर्बा है, आपने क्यों नहीं खिलाया? अब आप ये बात क्यों कर रहे हैं कि जी शाहीन और नसीम का तजुर्बा नहीं था और एंडरसन और ब्रॉड का तजुर्बा बहुत था? भाई आप अपने सीनियर्स को खिला लेते, आपको किसने रोका था? फेल खान था यार आपके वही पास, बात है इमरान ना खान था साकिब आपके भाई, पास। कि पाकिस्तान को इन्होंने अपनी खेती समझा हुआ है कि जिस तरह से चाहो जहां से चाहो मोड़ लो, गर्दन दबा दो, कुछ कर लो, और पूछने वाला इनसे कोई नहीं है। आपको 3-4 पोस्टें देके वहां भेज दिया। मैं तो सिर्फ मिसबा के ऊपर नहीं डालूंगा, इसार का मलबा यूनुस खान पे भी डालूंगा, वकार यूनुस पे भी डालूंगा, जो वकार हर यूनुस की हर दफा। कोचिंग में बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेस दी हैं दोनों ने, मिसबा का ये कहना है, हाँ मतलब फास्ट वो बॉलर्स में। वकार यूनुस को भी क्लियर कर रहे हैं अपने स्टेटमेंट के अंदर, मिसबा जी उल जी हक। जी। मतलब यार तुम जायचा खींच रहे थे 3 टेस्टों से निकल के, बोल क्यों नहीं रहे थे यार? तुम अपने प्लेयर्स को उठाकर इंग्लिश मीडिया को दे रहे हो, पाकिस्तानी मीडिया को क्यों नहीं दे रहे थे? मतलब इतनी अंडरस्टैंडिंग प्लेयर्स की क्यों नहीं है? देखिए मैंने आपको बताया ना, जो कम्युनिकेशन गैप है वो बढ़ रहा है पाकिस्तान क्रिकेट के प्लेयर्स के अंदर। उनको ये पता ही नहीं होता कि उन्होंने बोलना क्या है। अच्छा हो गया तो इंशाल्लाह माशाल्लाह, कोच ने अच्छा किया, उसने अच्छा किया, वही फरसूदा निजाम चला आ रहा है आज से 25-30 साल पुराना, कि अपने कोचेस को, अपने ट्रेनर्स को, अपने सिलेक्टर्स को प्रेस करते रहो और टीम में जगह पक्की करते रहो। आज भी मुझे मिसबा के स्टेटमेंट में वो बू नजर आई, जो जिसका मैं हमेशा से कहता हूँ, पौगे पंटर रिश्तेदार एक दूसरे को बचाने के लिए एक्टिव हो जाते हैं जब इस तरह की गैर मामूली, मतलब एक गैर मामूली परफॉर्मेंस के बाद भाई हार जो उनकी नसीब में आप मिलती है, और सिर्फ रिश्तेदारों की बात कर रहे हैं। मैं एक सेकंड, मैं आपको एक अपने हमारे साथ हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त, वो मिसबा को बचाने के लिए आज मैदान में कूद गए। आज मैंने उनकी एक वीडियो देखी जिसमें इंजमाम और आमिर सुहेल का काफी उन्होंने इन पे नाराजगी का इजहार किया है, हमारे वहीद भाई वहीद खान, जिन्होंने बिल्कुल। इंजमाम और आमिर सुहेल ने मिसबा को, जाहिर है मिसबा की बैशिंग की है या उसको क्रिटिसाइज किया है, तो वहीद भाई बहुत नाराज है इस बात से, और वहीद भाई ने वीडियो करके बोला है कि भाई इंजमाम साहब और आमिर सुहेल साहब, आप लोग ये बातें उस वक्त करें जब आप लोग कोई सीरीज हार के ना आए हो। आप लोग जो है माजी में आप लोगों ने अच्छी परफॉर्मेंसेस हमेशा दी हो, तो आप लोग मिसबा को बैश कर सकते हैं, अदरवाइज आप लोग नहीं कर सकते। वहीद भाई काफी नाराज हैं इस बात पे। मतलब वो मिसबा के, आपको पता है कितने बड़े डिफेंस लॉयर हैं मिसबा के, वो फौरन आ गए मैदान में। यार वहीद खान का तो मैं माजी से पिछले तकरीबन 1 दिहाई से 10 सालों से देखता आ रहा हूँ कि वो जब से मिसबा उल हक टीम में आया, पता नहीं शायद मिसबा इनको साबुन दे गया है स्लो होने का, या इन्होंने मिसबा से वहीद छीन भाई लिया स्लो स्लो नहीं होने वाला आते, ये साबुन। बात ये स्लो भाई या ये नहीं है। देखिए यार, वहीद भाई वो स्लो हमेशा नहीं आते। स्लो को डिफेंड करते हैं। इसलिए स्लो को डिफेंड करते हैं कि उनको पता है कि जो मामला मेरे चल रहे होते हैं वो इसी तरह चल सकते हैं और नहीं चल। देखिए यार, पूरा पाकिस्तान जब मिसबा उल हक को कह रहा है कि वो स्लो, उसकी अप्रोच नहीं है, डिफेंसिव है, ये वहीद खान भी कहते हैं, मैं ये नहीं कह रहा नहीं कहते, मगर हम्म। यार ये कहाँ की शराफत मानी जाती है कि यार अगर आप एक सीरीज करंट उसमें हार गए तो आप उसको माजी से जोड़ देंगे? यार तू इसलिए नहीं बोल सकता है कि तू माजी में करके आया। मतलब ये कहाँ की लॉजिक है यार? आप
कम से कम जो नाअहली, जो नाकामी, जो कमजोरी जहां पर मिसबा लैग कर रहा था, वो बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं जहां पर मिसबा की खिंचाई होनी जरूरी है। और जो क्रिकेट बोलता, अच्छा हाँ, क्रिकेट बोलना और समझना यार, इस पे बड़ी बहस चल रही है आजकल। मगर मैं अपनी बात पूरी कंप्लीट कर लूं कि भाई कम से कम वहां तो आपको बवांगे दहल बोलना चाहिए वहीद खान को। यार ये कौन सी बात हो गई कि यार आप जो मिसबा ने कहा आप उससे भी ज्यादा स्लो हो गए उसके फेवर में जाने के लिए। ठीक है यार, आपने ज्यादा क्रिकेट देखी है, ज्यादा कवर किया, आप शायद ज्यादा समझते होंगे क्रिकेट को। मगर आप जो होता है ना कि पब्लिक की आवाज पकड़े, भाई पब्लिक क्या मांग रही है? पब्लिक आपसे फाइट बैक ने या बाउंस बैक नहीं मांग रही थी, पब्लिक आपसे इस वक्त जीत मांग रही थी। और उस जीत को लाने में आप नाकाम हो गए, और जो आपको जीता हुआ था वो भी आपसे नहीं समझ सका, वो भी आप हार कर अच्छा आ गए। चले, और अब इफी भाई आप रोना धोना उसी बात पे मचा रहे हैं आप अच्छा चले कि यार छोड़। वो एक सेशन रह गया, वो रह गया। रोना धोना किस बात का यार? तुमसे ज्यादा कमजोर टीम थी इंग्लैंड की, सिवाय उसमें से ब्रॉड और एंडरसन को निकाल दें तो यार 9 खिलाड़ी तो बिल्कुल ही ऐसे थे कि यार एक जो एक स्ट्रगल कर खुद ही रहे थे, चला गया था छोड़ जिनको के अपने यार। वैसे इफी भाई आप लोग जो है ना मेरी बातों को हल्का लेते हैं, लेकिन आपको अगर याद हो जब ये बेन स्टोक्स वाला मामला चल रहा था उसके जाने का पहले टेस्ट के बाद, तो मैंने यही कहा था कि यार बेन स्टोक्स का जाना इंग्लैंड के लिए फायदेमंद होगा, क्योंकि उसको जो है वो उसकी वो फॉर्म नहीं लगी हुई थी। और आप देखें बेन स्टोक्स के जाने के बाद वो क्रॉली आया, लेकिन खैर उसके लिया आने के बाद भी मैच जीत तो नहीं सका इंग्लैंड। बट ये कि क्रॉली एक उनको अच्छी फाइंड और एक अच्छा वो मिल गया कि जिसने उसी मैच में सेंचुरी भी की और फिर डबल सेंचुरी भी की, फिर 250 भी बनाए और इतना देखिए बड़ा यार सागे भाई, स्कोर किया। टेस्ट के तो ये 5वें मैंने दिन, ये कहा था कि देखिए हाँ बेन स्टोक्स से जाने से फायदा होगा इंग्लैंड को। अच्छा जल्दी से देखिए इसको यार खत्म करें, ये टेस्ट, वाले टेस्ट मैच के टॉपिक को खत्म करें, T20 पर वही आना मैं है, कह रहा हूँ कि बहुत लंबा हो गया। पांचवें दिन का खेल तकरीबन 4.5-5 घंटे नहीं हो सका, ये तो सबको पता है। मगर उसमें से अगर 3 घंटे भी खेल हो जाता ना तो भी शायद वो पाकिस्तान के फेवर में ही जाना था, ड्रॉ होना था, क्योंकि वो तो बैटिंग की अप्रोच सबको नजर आई गई थी। मैं ये कह रहा हूँ कि 150 ओवर तो वो करा ही चुके थे कल आने से पहले पहले तक इंग्लैंड के बॉलर्स। यानी हम्म। कि आप ये भी तो देखे ना कि यार दो ऐसे बॉलर जो 30 क्रॉस कर चुके हैं और उसके बाद वो मुस्तकिल बॉल किए जा रहे हैं। मतलब जब रूट उनकी तरफ बॉल का इशारा करता था उनमें से कोई ये नहीं था मना नहीं है, हाथ मना नहीं कान है। नाक मुंह मना कर ले, नहीं नहीं यार नहीं वो तैयार है करने के लिए, मतलब भाई, ना ऐसा नहीं आपको था। किसी की मगर कोहनी पे ये पट्टी बनी नजर जीत, आई होगी, ना हाँ, किसी को लंगड़ाते हुए। वो ब्रॉड पहले मैच के बाद उसके थोड़ा सा हुआ था कुछ, जो है वो टखने में कोई इशू हुआ था, वो भी सेट हो गया था, फिर मेरा पता भी नहीं सिर्फ एक चला। सवाल है, जो जो लोग मिसबा उल हक की इस कोचिंग को और इस सिलेक्शन को प्रेस कर रहे हैं या डिफेंड कर रहे हैं, मुझे सिर्फ ये बता दें कि आने वाले जो 5 टेस्ट हैं जिसमें एक होम सीरीज है आपकी सिर्फ साउथ अफ्रीका के खिलाफ, बाकी आपके सिर्फ सारे अवे आपके टेस्ट हैं, 5 टेस्ट खेलने हैं, आपको पांचों जीतने जरूरी है। उन पांचों में से एक ड्रॉ भी हो गया तो आप टॉप 2 पर नहीं आ सकते। मेरा सवाल ये है कि इस कदर टॉप टू? पाकिस्तान क्रिकेट में ये है, टॉप 2 में नहीं आ सकते ना यार आप, यानी कि टॉप टू डेफिनेटली कौन सा? आप नीचे आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप तो के क्या हो गया यार मतलब इफी भाई, आप ऊपर मतलब के कैसी बातें कर ऊपर, रहे हैं यार। नहीं मतलब ओ मैं ये यार कह रहा हूँ चले यार, कि आप T20 पर आए जिसमें हम टॉप पर हैं, पाकिस्तान छोड़ दें क्रिकेट टेस्ट को यार। आप मिसबा का T20 पर जो आए देखे, जिसमें हम टॉप पर हैं यार। कुछ लोग ये चाहते हैं कि मिसबा का उरूज चलता रहे ताकि वो भी उरूज पे रहे। पाकिस्तान क्रिकेट जवाल की तरफ जा रही है, ये अलार्मिंग सिचुएशन किसी को नजर नहीं आ रही। कम से कम ये तो पूछ सकते हैं मिसबा उल हक से कि भाई ये बताओ भाई कि ये 5 टेस्ट जो है ये तुम जीतोगे या नहीं, अभी भी टाइम है, पूछे ना यार मिसबा से, पूछे, इसमें वो से बोल जिम्बाब्वे के देते साथ हैं। कितने खेलने हैं पाकिस्तान ने? यार साकिब भाई इनको अफलातून से खेलने हो जाकर, मैं यार कह रहा हूँ बताएं ना नेपाल से यार, मैं खेलने हो सवाल जाके। कर रहा हूँ, ये जिम्बाब्वे कम से से, कितने खेलने हैं? देखिए जिम्बाब्वे के 2 हैं, साउथ अफ्रीका के 2 हैं, एक बांग्लादेश वाला है मेरे ख्याल में, शायद 5 टेस्ट हैं इन लोगों को जो चले खेलने हैं इनको। तीन तीन के तो ठीक है चांसेस है ना आपके यार, यार, कोई तीन। प्रिडिक्ट कर दें यार कि हम इनमें से 2 जीतेंगे, 3 मैं मान जाऊंगा इनके भाई तप्पड़ तीन को कि इनके अंदर तप्पड़ है तीन कुछ ना का कुछ चांस तो सिखाने का। है ना यार। इनमें कुछ नहीं है सिवाय रुसवाई के देने के हाथ में, और आखिर में रोना धोना गाना बचा देते हैं। वही ना, हड्डी में से गोश्त को नोच कर दिखा देंगे, अच्छा ना, देखो बस इसमें गोश्त है। बस बस अच्छा ठीक है, T20 पर आ चले जाए ना आगे। यार, सारा टाइम आप टेस्ट पे खा रहे हैं यार। देखिए यार 5 कल दिन से कैसे खेला T20 शुरू जाता हो है। रहा है, आज हम 27 तारीख पे बैठे हुए हैं, 28 तारीख हाँ से जी जी जी। T20 शुरू हो रहा है। तो क्या कहते हैं आप, सरफराज का सुना है कि सरफराज को जो है वो चांस दिया जा रहा है। अब देखिए मैं यहाँ पर एक बात करूंगा, वैसे तो मतलब मेरा ये ख्याल है कि रिजवान ड्रॉप नहीं होता, अगर सरफराज आ भी जाता है तो वो एज बैट्समैन ही खेलेगा, क्योंकि रिजवान की कीपिंग और रिजवान की बैटिंग इंग्लैंड की विकेट्स पे इस वक्त बेहतरीन है। और उस आदमी को टेस्ट के बाद T20 से ड्रॉप तो नहीं बनता उसका, ना ड्रॉप करना चाहिए, ना मेरे ख्याल से करेंगे। तो अगर देखिए सरफराज को यार ये लोग साकिब खिलाते भी हैं तो एज बैट्समैन ही खिलाएंगे। क्या कहते हैं आप?
मेरे ख्याल में एज बैट्समैन उसकी जगह नहीं बनती सरफराज की। अच्छा, ठीक अब है। दूसरा ये कि मैं आपको ये बता दूं, ये कौन सी दुनिया में हो रहा है कि आपको T20 से ड्रॉप करेंगे और टेस्ट में लेकर आ जाएंगे। ये हफीज के साथ हुआ, ठीक है। मैं ये कह रहा हूँ, ये फिर ख्वाब आ जाता है आपके कप्तान को कि यार 2 लोग मेरे ख्वाब में आए थे, वो मुझे कह रहे थे कि बाबर तू हमें ले जाएगा ऑस्ट्रेलिया में, तू हमें श्रीलंका के खिलाफ या बांग्लादेश के खिलाफ खिला लेगा तो हम तुझे जिता देंगे। होम सीरीज थी, आपने लपेटा कंगली साइड को, छोटी साइड को, बच्चों को आपने पेला, ठीक ठाक हराया उनको सीरीज, और आप हीरो बन गए उसके अंदर। ऑस्ट्रेलिया जब जा रही थी, जब ख्वाब नहीं आया कप्तान बाबर को कि यार मेरे 2 अनमोल नहीं, रतन है, उनको बुला लूंगा। उस वक्त भी उसने यार, मांगा था, उसको मिले नहीं थे वो दोनों प्लेयर्स यार। ये यार बात झूठ, तो भाई गप्पे हो गप्पे चुकी है यार। गप्पे यार, ये बात हो चुकी है कि बाबर ने उस वक्त भी फजूल की मांगा बात, था, उसको फजूल की नहीं मिले थे। बातें साकिब नहीं भाई, फजूल की मैं नहीं, यही कह रहा हूँ ये ना बात बाद कि में यार ओपन ये हुई थी देखिए, कि बाबर ने आपने मांगा था उनको, उसको आपने नहीं अपने मिले थे। पौके जब बिठाने, आपने अब जब पूरे पौके बिठाने होते ना, तो आपको ख्वाब भी आ जाते हैं और वो ख्वाब मान भी लिए जाते हैं कि सच्चे ख्वाब है, इसको ख्वाब झूठे नहीं आते। अब बात सारी ये है कि आप खुशदिल शाह को भी लेके गए T20 के अंदर, इधर रिजवान परफॉर्म कर चुका है टेस्ट के अंदर, हालांकि दोनों की कंडीशन पे फर्क होता है, फॉर्मेट पे भी फर्क होता है, ठीक है, टाइम में भी फर्क होता है। एक जो है वो पता नहीं 25 सेशन में खेला जा रहा था, एक 3 घंटे में खत्म हो जाता है। मैं ये कह रहा हूँ कि एक सरफराज है, खुशदिल शाह है, रिजवान है। अब आप मुझे ये बताएं कि इसके अंदर से क्या फैसला करेंगे। आप रिजवान को इसकी करंट फॉर्म पे खिलाएंगे तो सरफराज को ले आने का क्या फायदा। आपको नहीं पता था कि सरफराज, आप ये जानते थे कि आपने सरफराज को टेस्ट पे नहीं खिलाना, ठीक है। फिर दूसरा खुशदिल शाह जो डोमेस्टिक में परफॉर्म करता हुआ है, उस डोमेस्टिक में झंडे गाड़े में, एक तरफ तो आप रिजवान को ये कह के खिलाते हैं कि इसकी डोमेस्टिक में परफॉर्मेंस अच्छी है। अब आप अगर खुशदिल शाह को ड्रॉप करेंगे तो उसको क्या कह के ड्रॉप करेंगे कि तूने डोमेस्टिक में अच्छा परफॉर्म किया था, इसमें तुझे ड्रॉप कर रहे हैं। यार देखिए ये यार, मैं ये बताएं कि कह रहा जिन हूँ कि लोगों को आपको, टेस्ट में ड्रॉप किया उनको क्या कह के ड्रॉप किया, ड्रॉप किया तो ड्रॉप किया यार, मतलब एक टीम गई देखिए है, यार, उसमें सारे कुछ तो 22 प्लेयर प्लेयर थोड़ी ऐसे, खेलेंगे यार, 11 ही देखिए यार, खेलेंगे कुछ ना। तो प्लेयर ऐसे भी लेके गए थे जिनको पहले ही बोल दिया गया था, वो अब ठीक है नहीं बोलेंगे इंटरेस्ट, इस इंटरेस्ट में कि यार उनको स्क्वाड से भी फारिग कर दिया जाए, उनको बाद में ना रखा जाए, वो तो इसलिए भी नहीं बोलेंगे। बहुत सौ को तो पहले ही बोल दिया था कि भाई तुम इसलिए लेके जा रहे हो, तुम नेट में बैट्समैनों को प्रैक्टिस कराओगे, यानी कि हाँ आपके तो सीनियर खुशदिल शाह बॉलर को भी इसीलिए आपके, लेके गए होंगे यार, उसको भी इसीलिए लेके गए होंगे कि ठीक है भाई तूने जो है वो प्रैक्टिस करानी है यार, उसमें क्या है, तूने कैच पकड़ने, फील्डिंग की प्रैक्टिस करानी है, उसमें क्या है यार, क्योंकि यार सिलेक्शन की रन दौड़ आउट में की अब, प्रैक्टिस करानी है, बॉलर्स के तूने प्रैक्टिस करानी है, उसमें क्या है। सिलेक्शन की दौड़ में अब एक दोबारा सी हलचल है। एक तरफ से मोइन खान का नाम भी आने लगा है चीफ सिलेक्टर के लिए, एक तरफ शुभ अख्तर का चल रहा है, मेरे तो ख्याल से बड़ा मुश्किल लग रहा है। मोइन खान का ज्यादा भारी जो है वो वोट होगा, या मोइन खान भारी कंटेंडर है, और दोनों शोएब कंटेंडर है अख्तर फिर और तो। मोइन खान जो है वो फिर आमने सामने आ गए। अब फिर मुझे बताए ना आप कि ये क्या क्या कहते हैं वो, ये विकेट कीपर है, विकेट कीपर हाँ। प्रेस तो राशिद भाई को कर रहा है, और हम्म। एक विकेट कीपर जो बैठा हुआ है उसका तो तो जीरो इंस्ट्रक्शन, हो कोई सकता है कि यार ये बताए इफी कि भाई नया जैसे हंगामा होने की तरफ जा रहा है। इफी भाई जैसे आपकी टीम्स के कप्तान अलग अलग हैं, हो सकता है आपकी टीम्स के चीफ सेलेक्टर भी अलग अलग हो। मोइन खान को ये भी हो T20 का सकता है। चीफ सेलेक्टर बना दें और ओडीआई का बना दें, और जो है शोएब अख्तर को टेस्ट क्रिकेट का बना दें पाकिस्तान में, ये भी हो सकता है, बात वो मतलब ये है इसमें क्या साकिब है। भाई कि यार हर बंदा अपने डोमेन में रह के काम कर रहा होता है ना, जवाबदेह होता है। मिसबा को क्या हक पहुंचता है कि बकारी उसकी सफाई पेश करेगा, नसीब हेड कोच है बकार भाई भाई, बच्चे उठा मिसबा के हेड कोच है, हैं। हेड कोच है, मतलब मिसबा मुझे हेड तो कोच समझ है, में नहीं आ वकार रहा यूनुस भाई, उसके अंडर आते हैं, ये उसकी टीम का पार्ट ये है मिसबा की भाई वो। हाँ, तो बकार यूनुस अलग से वकार बताए यूनुस ना कि और यार, यूनुस खान, वकार यूनुस और यूनुस खान दोनों का बॉस है मैं मिसबा, ये हेड कह कोच रहा हूँ है कि जी। ये कौन सी पॉलिसी है कि आपने एक आदमी को ऑल एंड ऑल कर दिया और उसको उसके अंदर से एक एक चीज यार निकाल अब तो लें हो गया ना उसको इफ्ती बरकरार। भाई, अब तो नहीं, हो मैं गया, कह और रहा ये हूँ सिर्फ आज की नहीं पुरानी बात सिर्फ हो गई ना अब। अब मैं ये कह रहा हूँ ना कि उसमें से एक एक चीज निकाल ली जाएगी। अबे ये पूरा नहल है, इसको इसमें से सारी चीजें ले लो, ये कुछ भी नहीं करके देगा। देखिए यार, आपके पाकिस्तान का कामयाब तरीन कप्तान कहते हैं मिसबाह उल हक को, मतलब वो कौन सी बड़ी टीमें हैं दुनिया में जिनके खिलाफ ये कामयाबी के झंडे गाड़ेगा, मुझे ये बता दें आप। जहां बड़ी यार टीम अभी आती है टाइम दे वहां यार, पहले उसको ही हल्की हो टाइम दे, जाती है। कितना टाइम दे, क्या भाई का 70-80 साल दे दें इसको मजीद दे और देना यार, है, वो बेचारा टेस्ट वो क्रिकेट में ही, वो आप क्या बेचारा चाहते हैं, क्रिकेट में ब्रेक इतनी मैच बड़ी शुरू कर एज दे। में आया है, फिर उसने खेला, अब अभी तो जुमा जुमा 8 दिन तो हुआ उसको यार, हेड कोच बने हुए, थोड़ा टाइम दे उसको। अभी वैसे ही उसकी चीफ सेलेक्टर की कुर्सी हिलना शुरू हो गई है, अब उसके एक तरफ मोइन खान खड़े हो गए, एक तरफ शोएब अख्तर खड़े हो गए, वैसे ही बैटिंग कंसल्टेंट का उसका पहले ही ले लिया, यूनुस खान के पास चली गई है, और थोड़ा सा तो टाइम देना अब उसको यार, अब देखिए आप यार, ये ऐसे अभी तो ये नहीं। टी ट्वेंटी के जो स्क्वाड है वो मेरे ख्याल में आज ही अनाउंस हो जाएगा, और उसमें ही पता चल अरे कल जाएगा तो मैच है कि तो वो। वही मैं कह रहा हूँ ना, अनाउंस हो जाना चाहिए आज ही आज में। तो अब देखेंगे यार, सरफराज का पूरा निकलता नहीं निकलता, और मुझे लगता है कि आने वाले
जो थोड़ा टाइम है इसके अंदर मुझे बड़ी चेंजेस नजर आ रही हैं, और वो चेंजेस शायद कप्तान की भी हो सकती हैं कि शायद उसको रेस्ट करा दिया जाए, और अगर अजहर कौन अली सा को रेस्ट ना कप्तान? कराया गया टेस्ट से, टेस्ट का तो कप्तान? ये आपका जो टेस्ट वाला कप्तान, उसको हम्म। रेस्ट करा दिया जाए। और अगर वो, उसकी कोशिश तो मिसबा ने भी बहुत करी है अपने नहीं, स्टेटमेंट के उसने अंदर बताने सेंचुरी की कि बना के कई बचा फोर्ट्स हैं लिया और अपनी ये, कुर्सी को यार, सेंचुरी बन गई नहीं उसकी यार तो सब देखिए, सेफ है वो। देखिए मैं ये कह रहा हूँ कि पाकिस्तान का जब ये कहा जाता है ना क्रिकेट का कल्चर ही डिफरेंट, तो वो वाकई डिफरेंट है यहाँ पर। अभी ये भी बात चल यार रही है हम कि बहुत से T20 की जरा बात ये कर भी रहे थे, कह रहे आप हैं, फिर ऊपर से घूम के वहीं आ गए यार। मैं ये कह रहा हूँ भाई ना कि यार मिसबा के हमें अलावा हमारे भी नीचे और से लोग बिगड़ा भी है। हैं इस दुनिया, हमारी पाकिस्तान की क्रिकेट में मिसबा उल हक दो के और भी अलावा हैं, और लोग भी हैं। फिर भाई दो और भी आप दो हर और भी हैं जगह जिनका घूम के रोल है मिसबा पे आ T20 में। जाते हैं यार। तो उसकी वजह ये है ना कि यार नहीं, ऊपर ही वजह आपने जो ऐसा भी है, वजह बिठाया जो है। भी है, अब आप कोई और बात करें यार। इस पे बहुत हो गया मिसबा नामा यार, अब कोई और हाँ तो बात आप करें ये यार, देख लें, बोर ना करें। T20 पे से आप टी ट्वेंटी पे से आप 35 के 70 के मतलब दो खिलाड़ी आपके अलग कर देंगे क्या? हफीज लाजमी खेलेगा, शोएब लाजमी वो खेलेगा, लाजमी शोएब है मलिक, यार, वो तो आप लेके मुझे गए बताएं। हैं तो उनको तो खिलाने के लिए लेके जाते हैं भाई। वो तो जिस वक्त उनका नाम टीम में आता है, इसका मतलब है वो प्लेइंग 11 है। ये दो लोग तो अच्छा तो पक्के होते हैं, तीसरा बाबर आजम, ये तीन तो पक्के हैं ना आपके। चौथा एक और भी है, इफ्तिखार अहमद, वो लाजमी खेलेगा ठीक क्योंकि है, नहीं उसको टेस्ट इफ्तिखार, मैच नहीं खिला रहे हैं। नहीं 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 नहीं, देखें खेलेगा इफ्तिखार पे अभी है। खेलेगा यार, देखिए क्या बात करें, खेलेगा खेलेगा। इफ्तिखार पे डाउट है कि अगर मिडिल ऑर्डर में ये सरफराज को लेते हैं या इफ्तिखार को लेते हैं, ठीक है। नहीं, अगर सरफराज को बैट्समैन सरफराज नहीं एज अ खिला रहे, मैं आपको बैट्समैन अभी बता खेलता रहा हूँ। है, सरफराज अगर एज बैट्समैन खेलता है, तो फिर जाहिर है इफ्तिखार की जगह नहीं बनती। क्योंकि आपके पास शादाब भी है, आपके पास इमाद भी है, तो आपको स्पिन का मसला नहीं है। इमाद भी कंफर्म सिलेक्शन है, शादाब भी कंफर्म सिलेक्शन है, ठीक है। बाबर है आपका, ओपनिंग बाबर करके देता है आपको। तो आपके ये वाले जो 5-6 प्लेयर्स तो पक्के हैं ना। फिर बॉलर्स में आप आ जाए तो जाहिर सी बात है हसनैन खेलेगा ही आमिर, खेलेगा, आमिर है, वहाब है, तो ये लोग तो कंफर्म सिलेक्शन है ना। अब बाकी जो 4-5 जो स्लॉट्स हैं उसी के लिए ही होगा। उसमें सरफराज होगा, इफ्तिखार होगा, और फखर जमान जाहिर ओपनिंग पे रहेगा ही बाबर के साथ। तो ये तीन मुझे चार लग रहा है प्लेयर्स की ही सिलेक्शन है हाँ, जिसपे थोड़ी सी वो होगी, इफ्तिखार की सिलेक्शन, सरफराज की सिलेक्शन, और बॉलर्स वॉलर्स एक का, ये 4-5 ही होंगे। बाकी तो आपकी कंफर्म टीम है ही ना, फखर, बाबर, फिर पहले आपका मैच में मुझे सरफराज सरफराज नजर इमाद। नहीं आ रहे पहले मैच के अंदर, हाँ और सरफराज का अब देखें, पहले मैच में कह तो नजर रहे नहीं हैं आ रहे लोग वो भाई। अब मुझे वही वो। जो ट्विटर पे जो इस करीबी बात लोग का भी बैठे बुरा, हुए हैं भाई, ट्विटर पे जो जी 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 करीबी और इन्फॉर्म्ड लोग बैठे हैं जिनको खबरें मिलती हैं, उनकी तरफ से तो आज जी, सरफराज का नाम आया है कि जी सरफराज खेलेगा शायद। तो अब देखें क्या होता है। वो उन्हीं के होंगे वो उन्हीं के होंगे। बहरहाल मुझे सरफराज पहले टी 20 में नजर नहीं आ रहा, शायद वो यार T20 इफी खिला दे भाई, सरफराज। ये चलें अब हम T20 से थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। ये चल क्या हाँ है यार अभी, आलिया रशीद और सिकंदर बख्श का फड्डा चल रहा था। अब आज वो मेरे पास एक हमारे एक दोस्त का मैसेज आया है कि जी वो फेसबुक पे एक मैसेंजर पे मैसेज आया है मेरे पास, हमारे इंडियन दोस्त का। उन्होंने कहा कि जी यार जी एक वीडियो करें उनके ऊपर, वो जो दो मोहसिन हैं जो वहां से इस्लामाबाद से शो करते हैं यूट्यूब पे, मोहसिन वर्सेस मोहसिन। तो बोला जी वो आपस में लड़ पड़े हैं। अच्छा सच्ची बात है बिल्कुल, इसमें इसमें कोई वो मतलब वो वाली बात नहीं है। मैंने उनके शो के, मैंने कभी देखा नहीं, मतलब उनके शो की वो थंबनेल्स वगैरह देखे हैं कि जी वो अब वो बड़े वाले जो मोहसिन भाई हैं वो शायद अलग हो गए हैं, वो वापस अपने पुराने वाले चैनल पे चले गए हैं रिजवान के पास, और वो दोनों साथ करते हैं, और वो छोटे मोहसिन जो हैं वो शायद अकेले रह गए हैं या क्या। तो बहरहाल मैंने जाके फिर मैंने देखा, मैंने आज अच्छा मैंने उनका शो देखा, दोनों शोज देखे, 2 शोज अच्छा देखे। अच्छा जिसमें पहले मैंने वो देखा, वो जो छोटे वाले मोहसिन है उनका शो देखा, मोहसिन एजाज नाम है वाले, उनका शो देखा। तो वो बड़े वाले मोहसिन भाई को काफी उन्होंने जो है वो अच्छा, ठीक ठाक उन पर ताबड़तोड़ हमले। ताबड़तोड़ हमले किए। तो अच्छा, मैंने कहा बुरा यार, लगा। फिर मैंने जाके वो बड़े वाले मोहसिन भाई का शो देखा। तो उन्होंने जाहिर है अपने डिफेंस में एक पूरी वीडियो की और जो भी उन्होंने अपने बारे में बताया। तो आप जानते हो, मैं उनको बड़े वाले मोहसिन भाई को तो जानता हूँ, छोटे वाले मोहसिन जो थे उनको मैंने उसी वक्त देखा जब उन्होंने वो बड़े वाले मोहसिन भाई के साथ शोज शुरू किए। तो मुझे उनके बाद मतलब मैंने उनको देखा कि जी अच्छा ये कोई है साहब। उससे पहले मैं उनको नहीं नहीं, जानता था, लेकिन
मैं मोहसिन इजाज को भी, मोहसिन अली, मोहसिन इजाज से मेरी मुलाकातें शायद बहुत कम है, बहुत ही कम है, शायद एक दो मरतबा मुलाकात हुई है। अच्छा, वो और मतलब वो कहाँ होते थे? वो जर्नलिस्ट हैं वो भी? यकीनन वो भी क्रिकेट कवर करते रहे और काफी अच्छा टाइम अच्छा। से कवर करते आ रहे हैं। मतलब तकरीबन 14-15 साल पहले की ही बात बता रहा हूँ मैं आपसे, जो मेरी मुलाकात रही उनसे। मगर वो ज्यादा बातचीत की हद तक नहीं थी। तो मैं अभी उनके जब यूट्यूब उन्होंने शुरू किया तो एक दो मरतबा क्लिप मेरी नजर से गुजरा, ये मुझे भी भेजा कुछ लोगों ने, और मैंने भी देखा। मैं तो यही कहूंगा दोनों एक दूसरे पे मोहसिन है। और हम्म मतलब थोड़ा सा ख्याल करें। हाँ, वो ट्रेंड सेटर जो आपने बिल्कुल नाम याद दिलाया ना, सिक्कू भाई और उनका आलिया मैम का, हम्म वो ट्रेंड सेटर खामोश है। मतलब मतलब अब बात तो यहीं से शुरू हुई थी कि भाई क्रिकेट पे बोलना चाहिए नहीं बोलना चाहिए। हम्म। मतलब अब तो ये यहाँ तक पहुंच गई है कि आपस में भी बोलना चाहिए नहीं बोलना चाहिए। ये वाली चीज भी हो गई है। और क्या ठीक है, उनके अख्तलाफात बिल्कुल अच्छा, होंगे एक एक बड़ी दूसरे के मजे की साथ। चीज हुई इफी भाई। हाँ हाँ, मगर फैंस फैंस के लिए बड़ा मुश्किल होता है ये जज करना कि कौन सा मोहसिन ठीक कह रहा है। नहीं, मैं ठीक है, तो मेरी आपको तो मैं बिल्कुल आपको एक अपनी दोनों से। ऑब्जर्वेशन बताऊं, मैं आपको अपनी एक ऑब्जर्वेशन बताऊं। वो छोटे मोहसिन की जो मैंने वीडियो देखी ना, तो वो मोहसिन भाई के लिए, बड़े मोहसिन भाई के लिए वो बोल रहे थे कि जी ये तो जर्नलिस्ट नहीं है, और ये जो अच्छा है वो इन्होंने आज तक कभी कोई आईसीसी इवेंट कवर नहीं किया, कभी कोई बड़ी सीरीज कवर नहीं की इन्होंने। अच्छा अच्छा। और मैं मुझे पता है ये तो पेस्टर होते थे, ये जर्नलिस्ट नहीं है, और ये ब्लैकमेलर हैं। और ये देखें, ये वाली बातें भाई मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा, ये जो मैंने वीडियो में हाँ, देखी मैं वो बता रहा हूँ। ये ब्लैकमेलर भी है, ब्लैकमेलर है, ब्लैकमेलर भी ये ब्लैकमेलर अच्छा। है, ये लोगों से पैसे लेते हैं। इनका जो घर है ऊपर वाला, वो जो है वो किसी कोई क्रिकेटर बच्चा था, उसके बाप ने बनवा के दिया है, और उसकी उन्होंने बहुत ब्लैकमेल किया और उसको पता नहीं क्या क्या। हाँ तो मुझे ऐसा लग रहा था कि यार ये जो बातें ये कर रहे हैं मोहसिन भाई के लिए, तो हाँ, इससे तो सुनी हुई साबित बात हो है। रहा था कि यार मोहसिन भाई बड़े पक्के जर्नलिस्ट है यार। बड़े पक्के डर। मतलब हाँ यार, मैं भाई तो यही छोटे कहूंगा कि मोहसिन यार भाई, ये जो आप मोहसिन, बड़े मोहसिन भाई के लिए बता रहे हैं, ये सारी आप वो ये बातें इसी बता तरह रहे होता हैं है। कि जो साबित करते हैं कि मोहसिन भाई कितने बड़े जर्नलिस्ट हैं। देखिए यार साकिब अगर भाई, सर, मैं भाई मजाक की बात है। जो जो चीजें मोहसिन इजाज ने बोली हैं, वो अगर मैं हम्म, अपने ऊपर भी रख के सोचूं ना कि हाँ यार मैंने भी ऐसा किया है, ठीक बात है हम्म, कि यार मैं थोड़ी सा बदनाम इस हवाले से भी बहुत हूँ कि मैं यार कुछ गेस्टों को ब्लैकमेल भी किया करता था किसी ना किसी तरीके से, कि ठीक है तेरी न्यूज चल जाएगी, ठीक है हम आपके ऊपर अगर कोई बात आएगी हम उसको डिफेंड नहीं करेंगे, हम आगे आपके खिलाफ चले जाएंगे। मतलब मैं बिल्कुल ऐसा किया करता था, सिर्फ इसलिए कि वो गेस्ट मेरा जो है शो पर आ जाए जब मैं प्रोड्यूसर रहा। और उस जमाने से ये बातें मैं भी सुनता आ रहा हूँ। तो और ये बात तय है कि अगर मोहसिन अली के लिए ये बातें मोहसिन ने करी है, तो और यार भाई बेनासु ये जर्नलिस्ट ये होके या फिर सीरीज वीरीज कुछ ना कुछ सीरीज उन्होंने वीरीज किया कवर होगा। करना जो है, ये तो रिपोर्टर्स भी चले जाते हैं यार। हम दूसरा जैसे यार, प्रोड्यूसर्स भी चले जाते थे यार। सीरीज कवर करना कौन सा मुश्किल बात है यार। जब वो तो आप एक हमारे अखबार, कोऑर्डिनेटर कोऑर्डिनेटर भी कवर करता हाँ, था। जब जब आप एक अखबार या एक टीवी चैनल में बैठे हुए हैं ना, तो आप उसके बिहाफ पे हाँ, कहीं भी जा सकते हैं, अगर उसके कहीं वो कहीं भी आपको जा भेजना सकते हैं। चाहे और वो आपके पीछे थोड़ा सा अपना पैसा लगा दे। तो ये सीरीज कवर करना कौन सा बड़ा मसला है यार, ये तो। नहीं यार, भाई मैं ये हम हुई। लोग भाई मैं प्रोड्यूसर था, एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर था मैं। पीएसएल के हाँ, जितने इवेंट दुबई में हुए मैं सब पे गया, और सब पे जाके गए, मैं मीडिया ठीक है। सेंटर में भी बैठा हुआ होता था, मैं जो है वो ग्राउंड में भी घूम रहा होता था, मैं इंटरेक्ट भी कर रहा होता था लोगों से। लेकिन फिर भी मैं हाँ जर्नलिस्ट नहीं हूँ, ना मैं कभी अपने यार, आप को आपको याद जर्नलिस्ट नहीं है बोलता साकिब हूँ। भाई, आपको याद नहीं, मेरा फड्डा यही रहता था यासिर हाशमी से कि अबे मेरा अगर ग्राउंड एक्सेस मुझे लेके हाँ। देगा, हम्म। एक्रेडिटेशन नहीं ग्राउंड एक्सेस लेके देगा हाँ, तो मैं जाऊंगा, वरना नहीं जाऊंगा। सही ठीक है, बात तो बेचारा ग्राउंड एक्सेस करवाता है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि यार ये इल्जाम तो हम पे भी लगते रहे है। शुरू में कि यार तुमने कितनी क्रिकेट खेली है, तुमने कितनी हॉकी खेली है, या तुमने हम्म, कितनी बैडमिंटन खेली है। मगर भाई जरूरी नहीं है कि आपका खेलना जरूरी नहीं है, आपकी ऑब्जर्वेशन, आपकी रिसर्च, आपका फील्ड में रहना ये मैटर करता है। ठीक है, और और जब आप खाक छान लेते हैं ना, तो उसके बाद आप किसी को जवाब देने होते कि मैंने क्रिकेट खेली है या मैंने हॉकी खेली है या सही मैंने। बात। आपकी ऑब्जर्वेशन, आपकी जजमेंट, आप वही चीजें आपके एक्सपीरियंस होती हैं, उसी को आप बताते हैं, उसी को लिखते हैं। तो चले हो ठीक है ना। यार, मैं तो हाँ, इफ दोनों भाई ऑन अ दोनों पे सीरियस कहूंगा, नोट। आप दोनों। हाँ हाँ, जी जी। बोले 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 बोले, आप बोले। मैं तो, मेरे दोनों भाई हैं, मेरे बेटी भाई हैं दोनों ही, और मैं तो हम्म। दोनों को ये बोलूंगा कि फैंस को कम से कम वो जो आपके पॉकेट में चीजें ना वो निकाल के ना दिखाएं यार। और बड़े कम से कम बड़े उसको मोहसिन पॉकेट भाई तो में रखें आपके, यार। इफ भाई बड़े मोहसिन भाई तो आपके मोमिन भाई भी हैं। हाँ वो भाई, मैं बिल्कुल चले यार, भाई तो मेरे तो दोनों ही मोहसिन है। मतलब मैं तो दोनों को ही अब, मोहसिन कहूंगा। इससे फर्क सैयद नहीं कमर पड़ता कि नजर कौन। रिजवी, सैयद मोहसिन अली।
सैयद मोहसिन अली। मगर मेरी तो दोनों से रिक्वेस्ट है नहीं कि भाई, यार कोशिश करें। सीरियस वैसे हाँ सच्ची बात है, मेरी भी दोनों से रिक्वेस्ट ये है कि छोटे मोहसिन भाई जो हैं, मोहसिन एजाज साहब, आप चूंकि छोटे हैं, आपका ये फर्ज बनता है, आपने बड़े मोहसिन भाई के साथ एक अच्छा वक्त गुजारा है। मैं अगर अपनी बात करूं तो मैं अगर आपको पहचानना शुरू हुआ हूं तो मैं मोहसिन वर्सेस मोहसिन से ही आपको जानता हूं, उसके पहले मैं आपको नहीं जानता था। तो आप मेरी आपसे ये गुजारिश है भाइयों वाली कि आप बड़े मोहसिन भाई से अपने इख्तिलाफात को ख़त्म करें, और ये जो अपनी डर्टी लॉन्ड्री है इसको पब्लिक में ना लाएं। और बड़े मोहसिन भाई, यार, आप पॉकेट जो में है रख के वो सूख बड़े जाएगी। हैं, और यकीनन आप उम्र में भी बड़े हैं, तजुर्बे में भी बड़े हैं, तो आपका ये फर्ज बनता है कि छोटा समझ के उसको माफ कर दें, छोटे मोहसिन को, और अपने डिफरेंसेस को खत्म करें। यार, आप लोगों ने एक साथ बड़े अच्छे अच्छे शोज किए हैं, आप लोग जो है एक साथ यकीनन खाया पिया भी होगा, उठे बैठे भी होंगे, बहुत वक्त आप लोगों ने साथ गुजारा होगा। तो हम वैसे तो अननोन लोग हैं आपके लिए, आप हमें नहीं जानते, हम आपको पर्सनली मैं नहीं जानता, बट एक हमारा वास्ता यूट्यूब के थ्रू है। तो आप लोग आपस में अपने डिफरेंसेस को खत्म करें और ये हम्म। डर्टी लॉन्ड्री ना लाएं हमारे। मैं तो उनको ये भी कहूंगा कि इस प्लेटफॉर्म पे यार हम चार पांच मिलके एक साथ शो करते हैं यार, किसी दिन बैठ के, ठीक है? नहीं, वो नहीं आएंगे, हमारे साथ नहीं आएंगे। हम लोग बहुत छोटे मुझे कुछ यूट्यूबर्स हैं मैसेजेस यार। वगैरह भी मिले थे यार, मोहसिन के साथ शो करें। हम्म। हम तो छोटे होने पे भी फख्र करते हैं ना यार। हम्म। हम यार, मतलब हमें हमें बुलंद बांग दावे मसला नहीं फखर करते, का नहीं है फिर भाई, ठीक है? मसला तो वो फखर जो का नहीं मेरी है हाँ, फिर भाई, मसला फखर का नहीं है, मसला फिक्र का है। हमें फिक्र नहीं है इस चीज की। हमें फिक्र नहीं है कि हमारे साथ कौन शो करता है कौन नहीं करता, हमें कौन पसंद भारत करता है नहीं करता। तो हमें पता ही हमारा काम नहीं है, हमारा काम कुछ और है। हम तो बस बैठ जाते हैं आकर अपना मस्ती मजाक करने के लिए। से मजाक करने चलें। ठीक है, चलते हैं। अभी बहुत ठीक है, लंबी वीडियो कर दी हमने, बोर हो गए होंगे कर लोग। दी। कल मिलते हैं टी चलें, कोई नहीं, ट्वेंटी अभी स्क्वाड के T20 साथ। आ रहा है, उस पर बैठते हैं, ठीक है। ठीक है, अल्लाह हाफिज।